भी आईना बनाया हमने आपको मुस्कुराता चेहरा दिखाने के लिए, खुद का तमाशा बनाना इतना आसान नहीं है, कलेजा चाहिए दुनिया को हंसाने के लिए। बड़े दूर से चल के आया हूँ, मेरठ से आपके बीच आया हूँ, मेरे दोस्त ने बहुत अच्छी कविता सुनाई। तो दोस्तों, जब मैं इस राह पर चला ये रास्ता बड़ा सख्त लगा, जब मैं इस राह पर चला ये रास्ता बड़ा सख्त लगा, यार थोड़ी देर मुझे ध्यान से सुनो, यहाँ आने में मुझे बड़ा वक्त लगा। अब हाँ जी, बड़ी दूर से चलकर आए हम, इस शाम को रात करेंगे, दोस्त ने इजाजत दे दी है, कविता की जबान में बात करेंगे। और दोस्तों, कवि क्यों बना, मैं मोहब्बत पे नहीं लिख सकता, दोस्तों ने अच्छी मोहब्बत पे सुनाई, मोहब्बत करनी भी चाहिए, मैं अपने वतन से मोहब्बत करता हूँ, सिर्फ उसी पे लिखता हूँ, आपको सुनाऊंगा। मैं कवि क्यों बना कि पड़ी नजर दुश्मन की तो मेरा देश लुट गया, पड़ी नजर दुश्मन की तो मेरा देश लुट गया, यह देख कर मेरा पसीना छूट गया और कुछ भी बनने की मेरे अंदर इच्छा ना रही, उठाई कलम और फिर मैं कवि बन गया। उठाई कलम और फिर मैं कवि बन गया। और ये ना सोचना मैं कविता गाता रहूंगा, ये ना सोचना मैं कविता गाता रहूंगा और सर झुका लूंगा, यदि जरूरत इस देश को पड़ी तो कलम फेंक कर मैं तलवार उठा लूंगा। अरे मेरा भी मन करता है शहीद हो जाने को, अरे मेरा भी मन करता है शहीद हो जाने को, माँ भारती की आरती गाने को, सैनिक बहुत हुए हैं सरहद पर सैनिक शहीद यार, अब कलम का सिपाही जाएगा शहीद होने को। और हो सकता है किसी को यह बात अच्छी ना लगे, लेकिन मैं मोहब्बत पे नहीं लिखता, क्योंकि मैं भी लिख सकता हूँ मोहब्बत की बातें, मेरी भी भीग रही हैं जवानी की रातें। अरे हम भी लिख सकते हैं मोहब्बत की बातें, हमारी भी भीग रही हैं जवानी की रातें, लेकिन जब मैं देखता हूँ जलता हुआ कश्मीर, भारत माँ की खून में सनी हुई तस्वीर, फिर मैं वही लिखता हूँ अपनी कविताओं में जो है आने वाले भारत की तकदीर। अरे मेरे कलम का स्वाभिमान मुझसे कहता है, मेरे कलम का स्वाभिमान मुझसे कहता है, मेरा जागा हुआ अभिमान मुझसे कहता है, तू कलमकार है दुनिया का तुझ पे अधिकार नहीं, तेरा मन जो चाहे वो लिख, तू महलों का चाटुकार नहीं। और दोस्तों, सबसे बड़ा नासूर वीरस जो पाकिस्तान को मारते, तो मैं भी मानने की थोड़ी कोशिश करूंगा कि तुझसे मोहब्बत बहुत की लेकिन इरादे हमारे पत्थर की तरह फौलाद हैं। अरे तुझसे मोहब्बत बहुत की लेकिन इरादे हमारे पत्थर की तरह फौलाद हैं, और तुझ पर क्या बोलूं पाकिस्तान, तू भारत की नाजायज औलाद है, और नाजायज संतानों को स्वीकार नहीं करते हैं हम, और बात बराबर की ना हो तो वार नहीं करते हैं हम, क्योंकि आंख में एक भी आंसू नहीं देखेंगे हम, जलता हुआ कोई कश्मीर नहीं देखे, मतलब जो समर्थन में नहीं है समझ लो देशद्रोही है। अरे अगर देश से प्यार करते हो समर्थन दो, कि तुझसे मोहब्बत बहुत की लेकिन इरादे हमारे पत्थर की तरह औलाद है, और तुझ पर क्या बोलूं पाकिस्तान, तू भारत की नजायज औलाद है, और आंख में एक भी आंसू नहीं देखेंगे हम, जलता हुआ कोई कश्मीर नहीं देखेंगे हम, और कान खोल कर सुन ले पाकिस्तान, नक्शे पर भी तेरा नाम नहीं देखेंगे हम। क्योंकि मैं जानता हूँ मोहब्बत का दयार है तेरा, मैं जानता हूँ मोहब्बत का दयार है तेरा, इस मुल्क पर मिट रहा वो प्यार है तेरा, और जहाँ जहाँ तुझे जरूरत पड़े मांग लेना भारत माता, मेरे खून का कतरा कतरा कर्जदार है तेरा, मेरे खून का कतरा कतरा कर्जदार है तेरा। और दोस्तों, ये बात मैं तुम्हें बता भी तो नहीं सकता, दर्द जो दिल में है वो छुपा भी नहीं सकता, जितने घाव दिए हैं भारत माँ के चाहने वालों ने, सुबह शाम आरती और अजान गाने वालों ने, खुद को ही राम और अल्लाह की औलाद बताते हैं, खुद का सीना यार फौलाद बताते हैं, खुद को राम और अल्लाह की औलाद बताते हैं, न तुम्हें राम लिखूंगा न गफ्फार लिखूंगा, कातिल हो माँ भारती के नाम तुम्हारा गद्दार लिखूंगा, क्योंकि कायरों को मैं भा नहीं सकता, हाँ सच्चाई का हथियार हूं, यदि सच लिखना गद्दारी है तो हाँ गद्दार हूं, यदि सच लिखना गद्दारी है। और दोस्तों, अंत में मैंने सबसे अच्छी कविताएं वहां पे लिखी जो सबसे ज्यादा लोगों ने सुनी, क्योंकि मैं एक मंचे कवि हूं, मैं लगातार 2-3 घंटे बोल सकता हूं, लेकिन जहां समय हो तो बता देना भैया, क्योंकि सब मैं सोचता, मैं एक बार सोच रहा कि मुझे लोग क्यों याद रखेंगे, सबसे अच्छी वहां पर लिखी तो उसी के ऊपर मैं लिखी कि खुद में ही बिखर रहा हूं मैं, अब जमाना क्या मुराद रखेगा, माँ को सजा रहा हूं अपनी कविताओं में, बस इसलिए जमाना मुझे याद रखेगा, क्योंकि आत्मा की कोई आवाज नहीं होती, समुंदर की कोई प्यास नहीं होती, अरे खुश नसीब है वो जिनके माँ है, क्योंकि माँ से बढ़कर कोई मोहब्बत नहीं होती।
माँ से बढ़कर कोई मोहब्बत नहीं होती, और दोस्तों पिता भी के लिए चार पंक्तियां, किसी राह पर चलना आसान नहीं होता, पंछी का जमी पे मकान नहीं होता, खुश नसीब है वो जिनके पिता हैं, पिता से बड़ा कोई आसमान नहीं होता। और अंत में सांसों में अपनी आवाज रखना मुझे, मैं रहूं ना रहूं याद रखना मुझे। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।